देश के वरिष्ठ नागरिकों को ट्रेन टिकट में छूट देने की बन रही योजना। देश के वरिष्ठ नागरिकों को ट्रेन टिकट में छूट देने की बन रही योजना। एक बार फिर से भारतीय रेलवे देश के वरिष्ठ नागरिकों को ट्रेन टिकट में छूट देने की योजना बना रहा है। आपको बता दें कि कोरोना से पहले टिकट बुकिंग के दौरान वरिष्ठ नागरिकों को रेलवे छूट देता था। हालांकि कोरोना के बाद इस सुविधा को हटा दिया गया, लेकिन उम्मीद है कि एक बार फिर से इस संबंध में जुलाई 2024 के आखिरी सप्ताह में संसद में पेश होने वाला पूर्ण बजट पेश हो। देश के नागरिक भी वरिष्ठ नागरिकों के टिकट में छूट देने की मांग करते नजर आ रहे हैं। क्या वरिष्ठ नागरिकों को फिर से रेलवे द्वारा टिकट बुकिंग में छूट मिलनी चाहिए? हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं।